بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا صدق الله مولانا العظيم یہاں کی فضاؤں کے مناسب اگر تعبیر اختیار کی جائے تو کہنا چاہیے کہ رمضان المبارک جس کو رحمتوں کا موذن سمندر کہا جاتا ہے جہاں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول موجے مارتا رہتا ہے ایسے رحمتوں کے سمندر کے ساحل کہے جانے والے ایام یہ جو ایام ہیں چونکہ ہم ساحل سے سمندر میں ہم داخل ہو رہے ہیں تو ساحل سمندر یا ایام ہیں ایسی ایام میں قرآن کریم کی بہت ہی خوبصورت روحانی پاکیزہ مجلس میں شریک ارباب علم و کمال اور بہت ہی نیک نفوس پاکیزہ جذبات کے حامل میرے بزرگوں بھائیوں اور میرے دوستوں جس مجلس میں ہم آپ شریک تھے کہنا چاہیے کہ یہ مجلس جنت کا ایک منظر تھی سبحان اللہ اور یہ صرف تعبیر نہیں ہے میرے بھائیوں اور میرے بزرگوں صرف تعبیر نہیں ہے حکیم ترمذی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرما رہے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اہل جنت روزانہ بارگاہ خداوندی میں دو مرتبہ حاضری دیں گے اور اللہ رب العزت اہل جنت سے یہ پوچھیں گے کہ آپ ہم سے تلاوت سننا چاہتے ہیں سارے اہل جنت اپنے اعمال کے مطابق درجہ بدرجہ ہیروں اور جواہرات سے سجے ہوئے منبر پر تشریف فرما ہوں گے اللہ رب العزت اپنے کلام کو ایسے خوبصورت اور جاذب انداز میں تلاوت فرمائیں گے کہ اہل جنت کو اللہ تعالیٰ کے اس خوش الحانی اور عمدہ انداز میں اپنے کلام کو تلاوت کرتے سننے پر جتنی مسرت جتنی طمانینت اور جتنی فرحت اہل جنت کو اس قرات سے ہوگی جنت کی کسی نعمت سے نہیں ہوگی لہذا کہنا چاہیے کہ قرآن کریم کی خوبصورت اور جاذب انداز کی تلاوت نعم ہائے جنت کی بہترین اور اعلیٰ نعمتوں میں سے ایک ہے چنانچہ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ سننے والے اہل جنت کی آنکھوں کو جو سرور اور جو ٹھنڈک محسوس ہوگی جنت میں رہنے والے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو سن کر وہ کیا تعریف کر سکتے وہ یہ کہتے کہ اللہ تعالیٰ اس سے پہلے تو ہم نے آپ کا کلام کسی سے ایسا سنا ہی نہیں ہے لہذا میرے بھائیوں قرآن کریم
خوبصورت انداز میں تلاوت کرنا، یہ من جملہ نعم ہے جنت میں کی ایک عظیم نعمت ہے۔ لہذا اس منظر کو، اس فضا کو اور اس سما کو کہنا چاہیے جنتی سما ہے، جہاں یہ ہمارے خوش الحان جوان اللہ رب العزت کے کلام کو بڑے ہی جاذب اور شاندار خوبصورت انداز میں تلاوت فرما رہے تھے اور ہماری ارواح کو تازگی بخش رہے تھے۔ دنیا جانتی ہے کہ خوش الحانی قرآن کریم کی تاثیر کو دوبالا کر دیتی ہے۔ چنانچہ حضرت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے، حضرت شاہ عبدالعزیز دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر عزیزی میں ورتل القرآن ترتیلا کی تفسیر فرماتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے ہر تالی کو جو ترتیل کا حکم فرمایا ہے، وہ ترتیل وہ صرف مخارج اور صفات لازمہ اور عارضہ کا نام نہیں ہے، سات مختلف قسم کے اجزاء کی رعایت کرتے ہوئے قرآن کریم کو تلاوت کرنا، یہ ہے ترتیل۔ گویا یوں کہیے ترتیل سات قسم کے پھولوں کا ایک گلدستہ ہے اور اس میں ایک بہترین اور بہت ہی خوبصورت پھول وہ خوش الحانی ہے۔ اللہ رب العزت کی طرف سے ہر بندے کو اس کا حکم ہے کہ وہ اپنی سکت، اپنی استطاعت، اپنی قدرت، اپنی طاقت کے بموجب قرآن کریم کو خوبصورت انداز میں پڑھنے اور اس کی تلاوت کا اہتمام کرے۔ یہ ورتل القرآن ترتیلا میں داخل ہے۔ اور فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کو خوبصورت انداز میں تلاوت کرنا، یہ مضامین قرآنیہ، قرآن کریم کے جو مضامین ہیں ان میں جن باتوں کو بندوں سے کہا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس انسانیت کی ہدایت کے لیے جن احکام کو قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے، ان احکام کی تاثیر میں یہ خوش الحانی اضافہ کرتی ہے۔ اور پھر شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ اس کی مثال بیان فرماتے ہیں کہ دیکھیے اطباء کے یہاں، حکماء کے یہاں، حکیم لوگوں کے یہاں جب دل کو کوئی دوائی دینی ہوتی ہے اور دل تک کسی دوائی کو پہنچانا مقصود ہوتا ہے، تو کسی عطر کیا ہوتا ہے، خوشبو، تو کہا کسی خوشبو میں ملا کر اس کو یہ دوائی کھلائی جاتی ہے، اس لیے کہ دل خوشبو کا دل دادا ہے، دل کو خوشبو کی بہت طلب ہوا کرتی، مانگ ہوا کرتی۔ تو کہا کہ چونکہ دل خوشبو کا دل دادا ہے تو حکما حکمت عملی کے تحت دل کے ذوف کو، اس کے مرض کو دور کرنے کے لیے جو دوائی اس مریض کو دیں گے خوشبو میں ملا کر دیں گے، خوشبو کی وجہ سے دل اس کو جذب کر لیتا ہے، اور دل جب خوشبو کو جذب کرتا ہے تو وہ دوائی بھی اس خوشبو کے ضمن میں دل تک پہنچ جایا کرتی۔ لہذا اگر خالی دوائی دل کو پہنچانا ہوتا خوشبو کے بغیر تو دیر میں پہنچ سکتی تھی، لیکن اب پہنچنے کی رفتار دگنی ہو گئی ہے خوشبو کی وجہ سے۔ کہا اسی طرح قرآن کریم کی تاثیر خوبصورت آواز کی وجہ سے دوبالا ہو جاتی ہے اور وہ لوگوں کے قلوب پر جو اثر کرتی ہے تو قلوب تک بہت تیز رفتاری سے ایسی تلاوت پہنچا کرتی ہے۔ چنانچہ ہم آپ دیکھتے ہیں کہ جب اللہ کا کوئی بندہ بہت عمدہ تلاوت کرتا ہے تو دل بھراتا ہے، اتنا پیارا لگتا ہے، جی چاہتا ہے کہ یہ پڑھتے رہیں۔ بارہا ہم نے اپنے بعض ساتھیوں سے بعض متو اس کا تذکرہ کیا کہ اللہ گواہ ہے کبھی کبھی دل میں یہ خیال آتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اس کی دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ آپ نے دنیا میں تو بہت خوبصورت تلاوت سننے کا ہمیں موقع عنایت فرمایا، ایسے مواقع بار بار ہمارے حصے میں آپ نے فرمائے ہیں، آپ سے اس کی بھی بھیک مانگتے ہیں کہ آپ قبر میں بھی اس کا انتظام فرما دیجیے۔
अतिब्बा, जब जिगर को किसी दवाई की ज़रूरत होती है तो किसी मीठी चीज़ में मिला के पेश किया करते हैं, इसलिए कि जिगर मीठे का दिलदादा होता है। मालूम हुआ कि खुशबू हो, मिठास हो, ये असल दवाई की तासीर में इजाफा कर देता है। कुरान करीम को खूबसूरत अंदाज में तिलावत करना ये उसकी तासीर को दोबाला कर देता है, कुलूब पर बहुत जल्दी उसका असर होता है। यही वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा मजमा है, बहुत देर तक अल्लाह के कलाम को इतना शौक़ और रगबत से सुन रहा है। वाकईतन ये पूरा मजमा बहुत मुबारकबाद के काबिल हैं। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस बैठने को हमारे और आपके लिए ज़रिए मग़फ़िरत और ज़रिए नजात साबित फरमाए, हमारे मीज़ान अमल में फरमाए। जिन लोगों ने इस मजलिस का इनेकाद फरमाया है ये बहुत बाबरकत लोग हैं, काबिल क़दर लोग हैं। दुनिया में कैसे कैसे मजालिस का इनेकाद होता है और कितना रुपया पैसा उस पर ख़र्च किया जाता है, और इस अंदाज़ में ख़र्च किया जाता है कि अल्लाह ताला के यहाँ उस खर्च का कोई जवाब नहीं बन पाएगा। लेकिन ये मजलिस है अल्हम्दुलिल्लाह कि जहाँ रहमतों का नुजूल ही नुजूल है। मेरे भाइयों, कुरान करीम किस्मत बदल देता है। कुरान करीम से जिसका रिश्ता हो जाता है, जो उसको तिलावत करता है, जो उसका शौक़ रखता है, जो उसको ध्यान से सुनता है, कुरान करीम उनकी किस्मत बदल दिया करता है। आपने नहीं सुना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाहु तआला उसको रावी है, फरमा रहे हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, जैसे लोहे को पानी से जंग लगता है और लोहा जंग आलूद हो जाता है, इसी तरह कुलूब को भी, हमारी अरवाह को भी जंग लग जाया करता है। हम चूँकि दुनिया में रहते हैं और दुनिया के ऐसे जमेले हैं और इस अंदाज की सोहबतें हैं और कहाँ कहाँ आदमी कहाँ कहाँ से उसका गुज़र होता है, न चाहने के बाद भी बहुत से ऐसी चीज़ों में वो मुब्तला हो जाता है जिसका उससे अल्लाह के यहाँ जवाब बन पड़ने वाला नहीं है। तो चूंकि आदमी दुनिया में रहता है तो कुलूब पर जंग आ जाता है। हम देखते हैं कभी रास्ते से गुजरते हैं तो गाना नहीं चाहने के बाद भी हमारे कान में पड़ जाता है, किसी की गाली कान में पड़ जाती है, गीबत की मजलिस है, ज़रा सी देर के लिए शरीक हुए आदमी गीबत में मुब्तला हो जाता है। यह है कुलूब का जंग, यह है कुलूब पर गर्दा। तो फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जैसे लोहे को पानी से जंग लग जाता है और फिर उस जंग को साफ़ करने की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे ही कुलूब को भी जंग लग जाया करता है। कुलूब के जंग को दूर करने वाली दो चीज़ें हुआ करती हैं, एक मौत की याद, एक तो यह है कि आदमी मौत को याद करे। हमारे वो भाई, हमारे वो बुज़ुर्ग जो कल तक हमारे साथ थे, सजदा रेजी का जितना शौक़ रखते थे, लेकिन हमने मनो मिट्टी के नीचे जाके उनको छोड़ आए हम लोग, अब वो एक मरतबा सुबहानअल्लाह कहने के मोहताज हो गए हैं। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हमें और आपको बहुत उम्दा ज़िंदगी इनायत फरमाई, सेहत की दौलत से हमें आपको नवाज़ा है। अल्लाह ताला इस ज़िंदगी की कदर अता फरमाए और अपने मरहूमीन को याद करके मौत को ताज़ा करने की कोशिश करें। मौत की याद होनी चाहिए तो अल्लाह ताला का इस्तेहज़ार होता है कि अल्लाह की यहाँ हमारी पेशी होनी है, हमारे आमाल, हमारे आज़ा, चाहे वो हाथ हों, ज़ुबान हों, आँख हों, जब अल्लाह के यहाँ हमारे आमाल की गवाही देंगे, यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम, अल्लाह ताला के यहाँ ये हाथ गवाही देंगे कि इससे क्या किया है, ज़ुबान गवाही देगी कि इससे क्या किया है, अगर खुदा न खास हमने उसका इस्तेमाल सही नहीं किया है तो हमारे ख़िलाफ़ गवाही होगी, अल्लाह के यहाँ पूछ होगी। बहरहाल फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मौत की याद है जो कुलूब के जंग को ख़त्म करती है। नंबर दो, कुरान करीम की तिलावत है। चाहे आदमी खुद तिलावत करे
या उम्दा तिलावत करने वालों को सुने, इन दोनों चीज़ों से कुलूब का जंग ख़त्म हुआ करता है। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि मुबारक महीने के आमद से पहले इस तरह की मजालिस का इनेकाद होता है और हम अपनी अरवाह को कुरान करीम का रुख दे रहे हैं। और सिर्फ इतना नहीं, ऐसी मजालिस की इफादियत को समझें, जब एक छोटा सा बच्चा यहाँ आया और वो अशार पेश कर रहा था, वाकईतन हमारी हैरत की इंतहा नहीं रही, इसलिए कि इस बच्चे की उम्र पहले हम 12 साल समझ रहे थे। हमने बच्चे से पूछा, बेटा 12 साल की उम्र का नहीं, 13वां साल है। लेकिन 13वां साल में इसके सौद इसके गले की मतानत मजबूती बहुत काबिल कदर है। वो जिस घराने से हैं, हम उन घराने को काबिल मुबारकबाद ख्याल करते हैं और ये कहते हैं कि भाई रोज़ाना बारगाह खुदाबंदी में सजदा रेज़ी, शुक्र की सजदा रेज़ी करें। ये नेमत अल्लाह ताला हर एक के हिस्से में नहीं फरमाया करते हैं। क्या ये मुमकिन है कि आदमी 2-3 करोड़ रुपया लेकर मांगरोल की राजकोट की किसी बड़ी से बड़ी मार्केट में चला जाए और उम्दा गला खरीद के लाना चाहे? क्या मुमकिन है? ये तो अल्लाह ताला अपनी नवाजिशात से जिस बंदे के हक में चाहे फरमा दिया करते हैं। ये हमारे अजीज़ जब अशार पेश कर रहे थे, ऐसा लगता था माइक लरसता है, और कितना अच्छा सलीका था माशाल्लाह, तरन्नुम पर कितनी गिरफ्त थी, पेश करने का अंदाज कितना उम्दा था। हम बैठे बैठे राल टपका रहे थे, आप समझ रहे हैं, राल टपका रहे थे। क्या राल टपक रही थी? हम ये सोच रहे हैं कि काश कि ये अपनी नौउम्री में हमारे यहाँ आ जाते। कई मौतों हमने अपने साथियों से कहा कि अगर अल्लाह ताला ने हमें दौलत दी होती, अल्हम्दुलिल्लाह है, खुश हैं, अल्लाह की इनायत है हमारे साथ, अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अगर रुपया पैसा अगर इतनी वाफिर मकदार में होता तो मैं मुख्तलिफ इलाकों का गश्त लगाता और खुश इल्हान बच्चों को ख़रीद करके ले आता। ये हीरे हुआ करते हैं, ये हीरे हुआ करते हैं, क्या ज़बरदस्त हीरे हैं। हम ये अर्ज़ कर रहे थे कि ऐसी मजलिस का इनेकाद जहाँ हमारी अरवाह को ताजगी बख्शता है, वहाँ हमारे दरमियान मौजूद हीरों की कीमत भी समझाता है कि ये हीरे खुद अपनी कीमत समझें। हमने उस बच्चे की कैफियत में लिखा कि इनके मुरब्बियों को चाहिए कि अब इस बच्चे को बजाय सिर्फ अशार में रखने की उसको कुरान की राह दिखलाएं। आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्दा आवास का अव्वलीन मसरफ जिस चीज़ को करार दिया है वो कुरान करीम है। बेहतरीन आवास सबसे पहले जिसमें इस्तेमाल होनी चाहिए वो कुरान करीम में होने चाहिए, ये उसका असल और अव्वलीन मसरफ है, उसके बाद दीगर मसारिफ हैं। तो अगर इस तरह की मजालिस मुनाकिद न होती, कौन समझता कि आपके यहाँ कैसे कैसे हीरे मौजूद हैं। और मेरे भाइयों, जिन लोगों ने अपने इन मासूमों के लिए ऐसे मयादीन तैयार किए जिसमें उनको बढ़ने का मौका मिलता है, जब ये हम नहीं चाह रहे थे, लेकिन हमारे भाई ने बड़ी मोहब्बत से इसका तस्करा किया कि सन 2006 में हम जब दुबई गए, हालांकि हमारी कोई हैसियत नहीं थी, मिस्र से एक बच्चा आया था, 13 साल की उम्र थी उसकी, उसका नाम था मोहम्मद नियाजी, उसका नाम था मोहम्मद नियाजी, उसके वालिद उसको लेकर आए थे। तो हकम जितने भी थे उनको जहाँ जहाँ अच्छे कमरे दिए गए थे, ये मोहम्मद नियाजी के वालिद रोज़ाना सुबह उस बच्चे को लेकर हमारे कमरे में तशरीफ़ लाते। कहाँ मिस्र और कहाँ हम, मिस्र का तो बच्चा भी लहजों में रोता है, उनका तो बच्चा गहवारे में जब रोता है नहीं तो उनके रोने में भी लहजे हुआ करते हैं, मिस्र को तो क्या पूछिए आप। कौन हमारे यहाँ उन लहजों का तसव्वुर तक नहीं है, लहजे क्या हुआ करते हैं, लहजों की नज़ाकतें क्या हुआ करती हैं, और 7 लहजों की कितनी फुरात हुआ करती है, क्या उन लहजों के नाम हैं, किसी को इसकी भनक तक नहीं आती, मिस्र को क्या कहिए। लेकिन हम देख रहे थे कि वो रोज़ाना उसके वालिद हमारे कमरे में उसको लाते और सुनवाते, कहा इसकी अब तरबियत कीजिए। हम उनसे कह रहे थे कि
हम तो रोज़ाना, हम रोज़ाना उन दिनों में जो दुबई जो हम 10-12 रोज़ का हमारा क़याम रहा, तो वहाँ मिस्र से एक और हकम आए थे। एक तो शेख सामी मिस्री थे, बहुत ज़बरदस्त कारी, वो दुर्रा शातबिया तय्यबा सब के मुतून असबर। लेकिन एक शेख हिलबावी थे जो मुहक्किमुल अस्वाद कहे, यानी वो हर एक जितने भी हकम थे, जजेस थे, जजेस में एक जज सिर्फ लहजा क्या है, कौन लड़का आया, किस लहजे में उसने तिलावत किया और उसके लहजे का मेयार क्या था, वो लहजे को कहाँ तक निभा सका, उसके लहजों में क्या बारीकियाँ थी, उस जज का सभी एक यही काम होता था। और इतने सारे जजेस में ये मकाम दिया गया था शेख हिलबावी को। शेख हिलबावी उस ज़माने में तकरीबन 62-63 साल की उम्र रखते थे। हम रोज़ाना उनके कमरे में जाके लहजे सीखते थे, रोज़ाना हम उनके कमरे में जाके लहजे उनसे समझते थे, सीखते थे। और मोहम्मद नियाज़ी के वालिद रोज़ाना हमारे कमरे में लाकर उनको सुनवाते और कहते कि आप इसको सुनिए, इसकी तरबियत कीजिए। हम ये बतलाना चाह रहे हैं कि देखिए, मिस्र आज नहीं, एक सदी से नहीं, कई सदियों से दुनिया में मरकजियत की हैसियत रखता है और सदियों से खुश इल्हानी में, बेहतरीन तिलावत में और शानदार लहजों में सदियों से मिस्र का कोई सानी नहीं है। मिस्र ने मरकजियत को इतनी सदियों से कैसे संभाला, ये उनके आबा को दाद देने वाली है कि उनके आबा ने अपनी नई नस्लों के लिए ऐसे मयादीन तैयार किए। हम यस कर रहे थे कि जब आप इस तरह की मजालिस का इनेकाद करेंगे, आपके मादिन में, आपके खजानों में, आपके कानों में मौजूद हीरों को मौाक़े मिलेंगे, तो इन हीरों की में चमक पैदा हो। जब एक नौउम्र बच्चा जिसकी उम्र अखाज होती है, जब उसमें बहुत बहुत अक्स करने की बड़ी ज़बरदस्त सलाहियत होती है, बहुत पावर होता है, वो बहुत जल्दी किसी चीज़ को हासिल कर लेता है, ऐसे वक्त में अगर आपके बच्चे मुल्क के मशहूर लोगों को सुनेंगे तो उनको ये राह मिलेगी। ये किसी भी नई नस्ल की तामीर और तरबियत का बेहतरीन सबब व ज़रिया हुआ करता है। इसलिए मजलिस अल्लाह के जिन बंदों ने इस तरह मुनक़िद की है, हम उनकी खिदमत में दिल की तमाम तर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते। ये सिर्फ तबीयत को ज़रा सी देर के लिए, लज्जत के लिए मजालिस नहीं हुआ करती। अगर हम इसको मुस्बत अंदाज में सोचें तो ये कई फवाइद नहीं, ये फवाइद से इबारत हुआ करती है, नफा ही नफ़ा है इसमें, अल्हम्दुलिल्लाह थुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। और भाई, अगर ऐसी मजालिस में शिरकत करके कोई कुरान का दोस्त बन जाता है, किसको कुरान करीम से इश्क हो जाता है, उससे मोहब्बत हो जाती है, और फिर वो किरात की राह इख्तियार करता है, हिफ्ज की राह इख्तियार कर लेता है इस मजालिस के ज़रिए, तो फिर तो पूछना ही क्या है। आपने नहीं सुना, मुझे जब यहाँ बतलाया गया कि दार अरकम में अल्हम्दुलिल्लाह दर्जात हिफ्ज भी कायम है, दो दर्जे हैं, बड़ी खुशी हुई, माशाल्लाह बहुत खुशी हुई। मैंने कहाँ लोगों को मालूम है कि ये दर्जे क्या कीमत रखते हैं और इन दर्जों में कैसे बच्चे तैयार होते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, इदा मात हामिलुल कुरान, जब एक हामिल कुरान इस दुनिया से जाने लगता है, जब ये दुनिया छोड़ने लगता है, अल्लाह ताला इस मट्टी को ये हुक्म फरमाते हैं कि इसके जिस्म को खाओगी नहीं, इसका गोश्त, अल्लाह ताला मट्टी को, कब्र की मट्टी को हुक्म फरमाते हैं कि ये मेरे कलाम का हामिल है, इसका गोश्त खाने की इजाज़त नहीं है, इसके जिस्म की हिफाजत करनी है। चुनांचे मट्टी कहती है कि या रब, ए मेरे परवरदिगार, हम इसकी इस हामिल कुरान और हाफिज कुरान की लाश को या उसके गोश को कैसे खा सकते हैं। कहा, इसकी तो रगो पे में तेरा कलाम मौजूद है, लिहाजा इसको खाना कहाँ मुमकिन होता है। और भाई, सिर्फ इतना नहीं कि हामिल कुरान के गोश को मट्टी नहीं खाती है, सिर्फ इतना नहीं है, और आगे बढ़िए। अल्लाह के जो बंदे
इन हामिलीन कुरान के साथ अजमतों का मामला करते हैं, इकराम और तकरीम का मामला करते हैं, कुदरत उन्हें भी महरूम नहीं रखती है। आपने नहीं सुना, हज़रत मौलाना बद्र आलम साहब रहमतुल्लाह अलैह मुहाजिर मदनी, जब उनका इंतकाल हुआ और जन्नतुल बकी में उनकी तदफीन हुई, उनको दफनाया गया, और वहाँ जैसा कि उसूल है कि हर 6 महीने के बाद उस कब्र को खोलकर दूसरे मुर्दे को उसमें दफनाया जाता है, हज़रत मौलाना आफ्ताब आलम साहब रहमतुल्लाह अलैह उनके साहबजादों ने उसको बयान किया, कहा हज़रत मौलाना बद्र आलम साहब रहमतुल्लाह अलैह उनके इंतकाल को 6 महीने हुए और उसूल के मुताबिक जब दूसरी मैयत को उसमें दफनाने के लिए उनकी कब्र को खोला गया तो लाश ऐसी ही सही सालिम थी। सिर्फ कफन नहीं, उनका जिस्म भी ऐसा ही सही सालिम था। चुनांचे उसको बंद कर दिया गया। 6 महीने फिर होते हैं, 6 महीने के बाद फिर खोला जाता है, फिर उसी कैफियत के साथ, उसी हालत के साथ। 3rd 6 महीने हुए, तब भी 3rd 6 महीनों के बाद भी लाश उसी अंदाज की रही। तब जाके ये कह दिया गया कि अब इस कब्र को खोलने की इजाज़त नहीं है। पूछा गया कि वालिद मरहूम का क्या ऐसा अमल था कि अल्लाह ताला ने उनके साथ ये मामला फरमाया, मिट्टी उनके जिस्म को खाने की हिम्मत नहीं कर रही। कहा हमारे वालिद मरहूम का मामूल मुबारक ये था कि जब कोई हामिल कुरान हाफिज़ कुरान उनके यहाँ आता था तो उसको कभी नीचे नहीं बैठने देते थे। कहा हामिल कुरान और नीचे बैठे और हम ऊपर बैठे रहे, और कभी उसके सामने पैर नहीं फैलाते थे, हाफिज़ कुरान के सामने कभी पैर नहीं फैलाते थे। देखिए एक हामिल कुरान और एक हाफिज़ कुरान की अजमत का सिला देखिए। सिर्फ हाफिज़ कुरान के साथ ही मसला नहीं है, हाफिज़ कुरान की तकरीम और उनकी ताज़ीम करने वालों के साथ भी अल्लाह ताला का यही मामला है। अल्लाह ताला हमें खुद हमले कुरानी का शौक़ अता फरमाए। एक तो हम खुद इसका ख्याल रखें। बहुत बाबरकत महीना आ रहा है और उसको कुरान करीम के साथ ऐसा गहरा ताल्लुक है इस महीने को। मेरे भाइयों, जैसा कि कल कैंप होने वाला है, ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने भाइयों को, बुज़ुर्गों को ये बातें समझाएं कि साल भर में एक महीना आता है और कुरान करीम के हकूक़ की पामाली हो, मुबारक महीने में पामाली हो। याद रखिए, हमारा जो भी हाफिज़ कुरान करीम को जिस अंदाज़ में, ऐसे अंदाज में तिलावत करता है कि जिससे हकूक़ कुरानी पामाल होते हों, अल्फाज सही अदा नहीं होते हैं, वो ख़ुद भी मौरिद लानत है और सुनने वाले भी मौरिद लानत है। कुरान उन पर लानत करता है। अल्लामा दानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक अजीब बात नकल की, फरमाया कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खलीफतुल मुस्लिमीन है, आपने हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को कूफा भेजा था। आप कूफा में लोगों की तालीम में मसरूफ़ थे। यहाँ बात थोड़ी लंबी हो जाएगी, मुख्तसर अंदाज में हम समझा दें कि लुगत हुज़ैल में हत्ता हीन को बजाय हत्ता के अत्ता पढ़ा जाता है, हा को आइन से पढ़ा जाता है। सारे लोग अरबी थे, ज़ुबान सबकी अरबी थी, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि काठियावाड़ में एक शख्स पैदा हुआ, पला, बड़ा हुआ, बुढ़ापे में पहुँचा और उसे कहा जाए कि कल से काठियावाड़ी लहजे में और उस तलफ़ुज़ में गुफ्तगू नहीं करेंगे, सूरत के इलाके के लोग जिस लहजे में जिस तलफ़ुज़ में गुफ्तगू करते हैं आपको भी उसी अंदाज़ में, या क्या मुमकिन है? ये कभी नहीं हो सकता है। अरब का भी यही हाल था। कुरान करीम का जो नुज़ूल हुआ लुग़त कुरैश में हुआ, लेकिन सारे लोग तो लुग़त कुरैश के तलफ़ुज़ का तहम्मुल नहीं रखते थे, इस्तेआत नहीं रखते थे। तो शुरू ज़माने में हत्ता जो लोग नहीं बोल पाते थे, हत्ता के हा ठीक से नहीं निकाल पाते थे, उनको आइन अदा करने की इजाज़त मिली थी शुरू में, एक ज़माने तक। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा कूफा जब तशरीफ़ ले गए तो उनके शागिद लयस जुनून नहु, सूरह यूसुफ अलैहिस्सलातु तस्लीम में है, लयस जुनून नहु हत्ता हीन, तो वो हत्ता को अत्ता पढ़ रहे थे। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इसकी इत्तला हुई मदीनतुल मुनव्वरा में कि यहाँ एक शख्स हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के शागिद आए हैं और वो बजाय हत्ता के अत्ता पढ़ रहे हैं। तो आपने फ़ौरन
तंबीहन, हज़रत अब्दुल्लाह ही जो मसूर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम लिखा कि लुगत हुज़ैल में पढ़ने की तिला की इजाज़त नहीं है, हत्ता को हत्ता ही पढ़ना है, अब अत्ता की इजाज़त नहीं है। हालांकि इसकी इजाज़त शुरू में थी। अब हम समझें कि हमारे वो हुफाज जो कुरान करीम के अल्फाज को इस अंदाज़ में तिलावत करते हैं कि कभी किसी भी ज़माने में उसकी इजाज़त नहीं रही, क्या कुरान करीम लानत नहीं करेगा? ये तहरीफ है कुरान करीम। इसलिए हमारे बुज़ुर्गों को, हमारे भाइयों को, हमारे हुफाज को ये बातें समझने की ज़रूरत है। और अहले इल्म जानते हैं कि चाहे तरतील हो, चाहे तदवीर हो, चाहे हदर हो, रफ्तार चाहे कम ज़्यादा है, लेकिन इनमें का कोई भी मर्तबा ऐसा नहीं है जिसमें तजवीद से आरी तिलावत की किसी मर्तबे में इजाज़त हो। कि तजवीद के बाब में आज़ादी है, हदरन पढ़ें तो आज़ादी है, तरतीलन पढ़ें तो सारी रियायतें करनी है, ऐसा कहीं नहीं है मेरे भाइयों। बहरहाल हम बात लंबी कर रहे हैं, माफ़ फरमाएंगे हमारे इन जो है वो मेज़बान और हज़रत अहले इल्म ने हमारे साथ जिन मोहब्बतों का सबूत दिया और जिन रफ़ी अखलाक से वो हमारे साथ पेश आए हैं, हम दिल की तमाम तर गहराइयों से उनकी कदर करते हैं। अल्लाह ताला इसको आपके मीज़ान अमल में फरमाए। मेरे भाइयों, सच ये है कि हम एक तालिब इल्म हैं, आज भी ऐसे ही तालिब इल्म हैं जैसा कि शुरू में थे। अल्हम्दुलिल्लाह कोई हैसियत नहीं है, क्या खिदमत, दुनिया में लोग कैसे कैसे खिदमत कर गए हैं, हमारी हैसियत क्या है? उन लोगों ने इतना कुछ किया है कि जब उनकी ज़िंदगियों को पढ़ते हैं तो सिवाय हसरत के कुछ नहीं होता है, सिवाय हसरत के कुछ नहीं होता है। मुझे जब ये बातें कही जा रही थी तो बैठे बैठे मेरे असातिदा हज़रतुल उस्ताद रहमतुल्लाह अलैह ने एक मतवा इशा के बाद जो हमारा सबक होता था, सबक के बाद जब हम उनकी खिदमत में बैठे तो फरमाने लगे कि आप लोगों के लिए तो कितने सारे असबाब हैं, कहा हमारे असातिदा कराम ने इस फ़न को कैसे संभाला है, कितनी तलखियाँ और कैसी तंगियाँ उन्होंने बर्दाश्त की हैं। और फिर वो सुनाने लगे कि हज़रत कारी मोहम्मद साबिक साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये कारी मोहम्मद साबिक साहब रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान में सफ़े उला के जो खुश इल्हान बेहतरीन तिलावत करने वाले जो कुर्रा हुआ करते थे, उन सफ़े उला में भी इम्तियाजी हैसियत के हामिल थे, बहुत उम्दा पढ़ने वाले थे, शानदार। और वो हज़रत कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे। बात बढ़ जाती वरना कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह की हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह की यहाँ क्या कदर थी, हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह कितने इज्जत व इकराम से उनको थाना भवन अपने मदरसे में तदरीस के लिए ले गए थे, दावत दी, ले गए और कितना इकराम किया। और फिर जब वो तजवीद की दरसगाह में बच्चों को मश कराते थे, हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह दीवार के पीछे देर तक खड़े रहकर हजरत कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह को सुनकर महसूस हुआ करते थे। जबकि हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह खुद ये फरमाते हैं कि मैं जब मक्कतुल मुकर्रमा मदरसा सौलतिया में अपने असातिदा से मश्क करता था तो ऊपर के मंजिले में मश्क कराते थे, का नीचे से गुजरने वाला उस्ताद को भी सुनता, हमको भी सुनता, लेकिन ये तमीज़ नहीं कर सकता था कि उस्ताद ने कब पढ़ा है और शागिर्द ने कब पढ़ा है। का एक ज़माना था मश्क का, कहा मश्क का ये मर्तबा हासिल था, लेकिन अब मशागिर इतने हो गए हैं कि मश्क का मौका नहीं रहा। ये हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह हज़रत कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह की कैसी कदर फरमाते, और फरमाते कि अरे कारी साहब आप तो खुद तो इतना उम्दा पढ़ते ही हैं, लेकिन कभी कभी वो फातिमा के अंदाज़ में भी कुरान करीम सुनाओ, फातिमा के अंदाज में। देखिए एक औरत भी जब कमाल पैदा करती है तो रिजाल लोग भी उसको सर चढ़ाया करते हैं, कमाल इसी का नाम हुआ का। और कमाल की हर कोई कीमत नहीं समझता है, अरबाब कमाल ही कमाल की कीमत समझा करते हैं, कदरे जौहर जौहर दानत हर एक नहीं समझता है। तो फरमाते थे कि वो फातिमा के अंदाज में कुरान सुनाओ। ये फातिमा कौन थी? मिस्र की एक खातून थी, ये अय्याम हज में मक्कतुल मुकर्रमा जाती और हरम के दरवाजे पर बहुत शानदार और ख़ूबसूरत लहजों में सूरह यूसुफ अलैहिस्सलातु तस्लीम की तिलावत करती थी। ये कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह उस ज़माने में मदरसा सौलतिया में तालिबे इल्म थे,
ये हरम जाते और फातिमा को देर तक खड़े खड़े सुनते, चूँकि उनका तो फ़न ही वो था, लहजों की कुदरत ने उनको सलाहियत से नवाजा था। चुनांचे जब वो हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए तो ये कहा गया कि हज़रत कारदुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह जैसे लहजों की महारत पूरे हिंदुस्तान भर में किसी को नहीं। ये हज़रत कारदुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह फ़ातिमा को बड़े शौक़ से और ध्यान से सुनते और उसके लहजों को महफूज फरमाते और फिर मदरसा सवलतिया दरसगाह में जाकर फ़ातिमा के अंदाज में खुद मश्क करते और फिर मश्क करते करते फ़ातिमा के लहजों पर आपको कुदरत आ गई थी। हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह जब हज़रत कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह को अपने यहाँ ले गए तो कभी कभी इसके ऑफ़र करते थे, पेशकश फरमाते कि का सब फ़ातिमा के अंदाज में भी कभी सुनाइए। तो हज़रत कारी अब्दुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि हज़रत अगर हुक्म है तो अभी सुना देते हैं, बाकी अगर इजाज़त हो तो तबीयत जब आमदा होगी तो हम खुद हाज़िर हो जाएंगे। हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह वो तो हकीम थे, क्या पूछिए। कहा ठीक है, जब तबीयत में आमादगी हो तो तशरीफ़ लाइए। फिर जब तबीयत में आमादगी होती थी तो हज़रत कारदुल मालिक रहमतुल्लाह अलैह हज़रत की खिदमत पे पहुँच कर फ़ातिमा के अंदाज़ में कुरान सुनाते थे। बहरहाल मेरे भाइयों, ये मजालिस अपने में इफादियत ही इफादियत, नफ़ा ही नफ़ा रखती है। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ताला ने इस तरह की मजालिस में शिरकत की तौफीक से हमें और आपको नवाजा है। भाइयों, तौफीक के बगैर कोई भी खैर किसी के हिस्से में नहीं आया करती है। एक नेकी की भी कोई नहीं कमा सकता है तौफीक के बगैर। अल्लाह ताला ऐसी नेक तौफीक हमेशा हमारे और आपके हिस्से में मुकद्दर फरमाए और इस बाब में हमसे अगर कोई कोताही हो रही है, कोई कसूर हो रहा है तो उस ज़ात से हम माफ़ी चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم يا لطيف يا كريم يا عزيز يا غفار يا ذو الجلال والإكرام يا ذو الجلال والإكرام يا من يستحيي أن يرد يد السائل خالية يا رحمن يا رحيم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الخاسرين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب كريم هم आपके गुनहगार और पापी बंदे हैं। अल्लाह हमें अपने गुनहगार होने का हर तरह एतराफ़ है। आपकी ज़ात आली वो ज़ात है जो किसी भी भिखारी को अपने दर से खाली हाथ फेरने से शर्माती है। अल्लाह हम भी आपके दर के पुराने भिखारी हैं। बहुत ही बाबरकत मजलिस है, मजलिस में बहुत नेक लोग शरीक हैं। तेरे कलाम पाक के उनवान से और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौसीफ के उनवान से ये मजलिस मुनक्किद हुई है। अल्लाह इन सारी बरकतों के हवाले से तुझसे भीख मांगते हैं कि मौला हमारे गुनाहों पर माफ़ी का कलम फेर दीजिए। अल्लाह अल्लाह हमारे गुनाहों पर माफ़ी का कलम फेर दे। अल्लाह हम नहीं समझ पाते हैं कि तेरी ज़ात आली की तरफ से इतनी नवाजिशात के बावजूद हमसे आपकी नाफरमानी हो जाती है। अल्लाह हमें माफ़ फरमा दे। मौला हमारी गफलतों को माफ़ फरमा। अल्लाह हमारी गफलतों को माफ़ फरमा। मौला आपने बहुत पाकीज़ा रूह इनायत फरमाई थी, लेकिन मौला गुनाह करते करते कुलूब हमारे स्याह हो गए हैं। अल्लाह कुलूब की स्याही को ख़त्म फरमा। मौला कुलूब की स्याही को ख़त्म फरमा। आमाले सालिहा की तौफीक अता फरमा। बदआमालियों से हमारी हिफाजत फरमा। मौला जब भी कोई अमल हमसे ऐसा हो जाए जो हमारी गिरफ्त का सबब बनने वाला हो तो मौलाए करीम तुझसे इसकी भीख मांगते हैं कि ए रब हमें तौबे नसूह की तौफीक अता फरमा। तेरी बारगाह आली में मौला आकर चुपके से आंसू बहाकर भीख माफ़ी की भीख मांगने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह
हम इतने निडर हो गए हैं, हमारे कुलूब इतने सख्त हो गए हैं कि मौला गुनाह करने के बाद भी तौबा की राह अपनाना हमारे हिस्से में नहीं आ रहा है। अल्लाह तौबा नसूह की तौफीक अता फरमा। अल्लाह गुनाहों में लतपत हैं उसके बावजूद माफ़ी मांगने की तौफीक नहीं होती। मौला माफ़ी का शौक अता फरमा। अल्लाह तेरी बारगाह हमें माफ़ी के आंसू बहाने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम इस ये चाहते हैं, तुझसे ये उम्मीद करते हैं कि जब इस दुनिया से जाने का वक्त हो तो गुनाहों से पाक साफ और दुले दुलाए। अल्लाह अल्लाह हमारी मदद फरमा, हमारी हिफाजत फरमा, हमारी नस्लों की हिफाजत फरमा। मौला हमारी नस्लों की और हमारे दीन और ईमान की हिफाजत फरमा, आमाल की हिफाजत फरमा, अखलाक की हिफाजत फरमा। ऐ करीम ज़ात, आपका करम है कि ऐसी बाबत बरकत मजलिस में शिरकत की आप तौफीक हमें अता फरमाते हैं। ये महज आपकी इनायत है। अल्लाह इस तौफीक के नेक से हमें कभी महरूम न फरमा। ऐ अल्लाह ऐसी नेक तौफीक से हमें कभी महरूम न फरमा। मौला खैर की तरफ दौड़े भागे जाने की तौफीक अता फरमा। बुराइयों से हमारी हिफाजत फरमा। मौला बुराइयों के लिए हमारे कुलूब में नफ़रत पैदा फरमा दे। अल्लाह अल्लाह आप हमसे राज़ी हो जाइए, अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमसे राज़ी फरमा लीजिए। ऐ अल्लाह अपनी और अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा की राह अपनाने की हमें तौफीक अता फरमा। मौला करीम उम्मत बहुत परेशान है, उम्मत के बहुत लोग हैं जो मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों के शिकार हैं। तेरे बहुत बंदे हैं जो मुख्तलिफ बीमारियों में हैं और वो बेचारे दुआओं की दरख्वास्त करते हैं। हमने उनसे वादा किया है, अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा। ऐ अल्लाह एक छोटी सी बीमारी जब किसी को लग जाती है तो ज़िंदगी की बहारें लुट जाती हैं। तेरे बहुत बंदे हैं कैसी कैसी मोहलिक बीमारियों में हैं, तरस खाइए, रहम फरमाइए। मौला हमें इसका एतराफ़ है, इसका यकीन है कि आपकी ज़ात आली कभी किसी के साथ कोई ज़्यादती नहीं करती है। अल्लाह आपने किसी के साथ कोई ज़्यादती का मामला नहीं फरमाया है। आपका हर हुक्म और हर फेल हिकमत पर मबनी होता है। लेकिन मौला हम कमज़ोर बंदे हैं, बीमारियों की ताब नहीं ला सकते हैं। हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा और हम बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमा। आपने सेहत और तंदुरुस्ती की दौलत से नवाजा, यह आपका करम है मौला। अल्लाह उसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा। अल्लाह उसकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा और बहुत नाप तोल कर अपनी ज़िंदगी के नौकात अजीज़ को गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह उम्मत में बहुत लोग हैं जो मुख्तलिफ किस्म के कुड़न और घुटन रखते हैं। बहुत लोग हैं जो अपनी कुड़न घुटन का इजहार किसी के सामने नहीं कर पाते हैं अल्लाह, लेकिन मौला कुरते रहते हैं। अल्लाह उन बिचारों की कुरन और गोतन को ख़त्म फरमा। आपकी ज़ात आली तो पूरी वाकिफियत रखती है अल्लाह, आप हमसे ज़्यादा वाकिफियत रखते हैं। बहुत बंदे हैं जो मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों में, मुश्किलात में, मसाइब में, इब्तलात में हैं। अल्लाह सब की परेशानियों को दूर फरमा। आप ही की ज़ात आली तो वो ज़ात है जो दुखियों का सहारा कहलाती है। ऐ अल्लाह सबको आप ही से उम्मीदें हैं, आप सब दुखियों के सहारा हैं। अल्लाह अगर आपके यहाँ हमारा दुख नहीं सुना गया तो हम कहाँ जाएंगे मौला। हमारे पास आपके दरे आली के सिवा कोई दर नहीं है मौला। अल्लाह बड़ी उम्मीदों के साथ, बड़े यकीन के साथ तुझसे इसकी भीख मांगते हैं कि परेशानियों को ख़त्म फरमा, उम्मत की मुश्किलात को ख़त्म फरमा। अल्लाह उम्मत को इब्तलात और आफात से महफूज फरमा। अल्लाह आफात से महफूज फरमा, बेबरकती से हमारी हिफाजत फरमा। मौला बरकतें हमारे हिस्से में मुकद्दर फरमा। हम अगर तिजारत करते हों, खेती करते हों, जो भी मौला करीम कस्ब हलाल के लिए जो भी राह हमने अपनाई हो, मौला रिस्क हलाल खूब बरकतों के साथ हमारे हिस्से में मुकद्दर फरमा और बेबरकती से हमारी हिफाजत फरमा। किसी का मोहताज न बना मौला, अपनी ज़ात आली के सिवा किसी का मोहताज न बना। अल्लाह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही माने में मोहब्बत नसीब फरमा, इत्तिबाए सुनन का अहतमाम नसीब फरमा, नमाजों का अहतमाम नसीब फरमा। मौला रोने की तौफीक अता फरमा, अपने लिए और उम्मत के लिए रोना हमारे हिस्से में मुकद्दर फरमा।
मौला बहुत बाबरकत महीना आ रहा है। अल्लाह बहुत तेरे बंदे थे जो बड़ी उम्मीदों के साथ इस रमज़ान मुबारक का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन मौला उनकी ज़िंदगी तमाम हो गई। मौला आपने हमें मौका इनायत फरमाया है, अगर रमज़ान हमारे हिस्से में मुकद्दर है तो उसकी सही कदरदानी की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह उसकी सही कदरदानी की तौफीक अता फरमा और रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत साथ को किसी भी तरह फजूल अंदाज में खर्च करने से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह कुरान करीम से सही शगफ़ नसीब फरमा, कुरान करीम की मोहब्बत नसीब फरमा। मौला हमारी नस्लों की गैब से तरबियत फरमा। अल्लाह हुस्न खात्मे की दौलत से माला माल फरमा और सुए खात्मे से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह तेरे बहुत बंदे हैं, क्या उम्दा खातिमा पाके गए हैं मौला। अल्लाह तेरी ही तो नवाजिशात हैं, हम तेरी नवाजिशात से बहुत पुर उम्मीद होकर तुझसे भीख मांगते हैं कि मौला जब इस दुनिया से जाने का वक्त हो तो बेहतरीन खातिमा हमारे हिस्से में मुकद्दर फरमा। ऐ अल्लाह कब्र की तारीकियों से हमारी और हमारे मरहूमीन की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह जन्नत का तुझसे सवाल करते हैं और जहन्नम से तेरा अमान चाहते हैं। अल्लाह मौत के वक्त हमारी मदद फरमा, मौत के बाद भी हमारी मदद फरमा मौला, है भी नुसरतें फरमा। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका मिन खैर मा सअलक मिन्हु नबीयुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नऊदु बिका मिन शर्रि मस्तआदक मिन्हु नबीयुका मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين।